जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रुखसाना है, मैं गुजरांवाला से आई हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा यानी कि मेरे मसल्स में प्रॉब्लम थी। ये मेरी गर्दन की मोरे उतरे हुए थे। डॉक्टर्स ने वहाँ पे मुझे कहा था कि ऑपरेट होगा, लेकिन मैंने यहाँ पे आई हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ठीक हो गया मसला। मेरे नींद में भी बहुत ज़्यादा पेन थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। तो मेरा ख़्याल है, ज़ाती राय है कि आप लोग भी आएँ और ये करवाएं, ताकि आप लोग मेडिसन और मुख्तलिफ़ किस्म के जो कि ऑपरेट जानलेवा भी हो सकते हैं, उनसे बच सकें।